بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت ہی رحم کرنے والا ہے. تمام حضرات درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوری دنیا کے انسانوں کی ہر شعبے میں رہنمائی فرمائی اور دنیا میں عدل اور انصاف کو قائم رکھنے کے لیے دین اسلام نے بہترین تربیت جو ہے وہ اپنے ماننے والوں کی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات مبارکہ اور حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کی زندگیاں آج بھی پوری دنیا کے حکمرانوں کے لیے ایک آئیڈیل ہیں، ایک نمونے کے طور پر ہیں. پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دنیا کے سامنے عدل اور انصاف کا جو معیار قائم کیا اس کی مثال نہیں ملتی. امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں سے گزر رہے ہیں تو ایک گھر میں ایک بوڑھیا کو پریشان حال بیٹھے ہوئے دیکھا. آواز دے کے پوچھا کہ اماں جی اجازت ہے میں اندر آ جاؤں؟ فرمایا ہاں آ جاؤ. اب بوڑھی عورت کے پاس گئے تو کہنے لگے اماں پریشان لگ رہی ہیں آپ، کیا بات ہے؟ تو کہنے لگی بس کیا بتاؤں، کئی دن ہو گئے گھر میں کھانے کو کچھ ہے نہیں، اور وہ جو ہمارا حکمران ہے عمر بن خطاب اس نے اب تک میری خبر گیری ہی نہیں کی، پوچھا ہی نہیں آ کے اس نے مجھے. یہ جو داستان میں آپ کو سنا رہا ہوں یہ آج کی ٹیکنالوجی کے دنوں کی نہیں ہے کہ جب کسی کا دل تھوڑا سا موڈ خراب ہو تو فیس بک پہ لکھ دے موڈ آف، خوش ہو جائے تو لکھ دے ہیپی. یہ اس دور کی داستان ہے جب موبائل نہیں تھے، ٹیکنالوجی نہیں تھی، انٹرنیٹ نہیں تھا، کیمرے نہیں لگے ہوئے تھے سڑکوں کے اوپر. اس بوڑھیا نے، وہ تو جانتی نہیں تھی کہ یہی عمر بن خطاب ہے، تو کہا کہ میں تو بڑی پریشان ہوں، گھر میں کھانے کو کچھ ہے نہیں، اور ہمارا جو خلیفہ ہے عمر بن خطاب اس نے مجھے پوچھا ہی نہیں ہے. اور کہنے لگی اجنبی تم گواہ رہنا، میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ملاقات ہوگی مرنے کے بعد تو میں عمر بن خطاب کی شکایت وہاں کروں گی. اب اتنی بات سننی تھی کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کانپنے لگے، کہنے لگے اماں میں تیری خدمت کرتا ہوں، گئے اس کے لیے کھانے پینے کا سامان اناج بوریاں بھر بھر کے سب کچھ لے کے آئے. جب سب کچھ لے آئے تو ادھر باہر کے کسی ملک کے وزیر سفیر سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے کے لیے مسجد نبوی میں انتظار کر رہے، بھی مسلمانوں کا خلیفہ کہاں ہے؟ خلیفہ سے ملنا ہے. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے پوچھا بھائی وہ امیر المومنین کہاں چلے گئے، یہ وفد آیا ہوا بیٹھا ہے باہر سے، اتنا ضروری کام ہے، خلیفہ کہاں ہے؟ تو کسی نے کہا کہ جناب وہ خلیفہ صاحب تو فلاں محلے میں ایک جو بوڑھیا رہتی ہے نا اس کے گھر میں آٹا گوندھ رہے ہیں. اب جب یہ دونوں پہنچے تو دیکھا چولہے میں آگ جلا رہے ہیں، کیونکہ لکڑیاں پوری خشک نہیں تھیں، آگ میں سے دھواں زیادہ نکل رہا ہے، انگارے کم نکل رہے ہیں اور دھواں امیر المومنین کی داڑھی میں سے بھی داغ ہو کے نکل رہا ہے. اور جا کے پوچھا یا امیر المومنین آپ یہاں کر کیا رہے ہیں؟
अब जब उमर रज़ियल्लाहु अन्हु सामान लेके उस बुढ़िया के घर पहुंचे थे ना, सुनो, अदल किसको कहते हैं, इंसाफ किसको कहते हैं, डेमोक्रेसी किसका नाम है। इस्लाम ने पूरी दुनिया में यह पैगाम पहुंचाया है। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जब सामान लेके उस बुढ़िया के घर गए, सारा सामान रखा और उसको गुजारिश की कि अम्मा मैं सब कुछ ले आया हूं, अब तू खलीफा को माफ कर दे, क्योंकि खलीफा को तो पता ही नहीं कि आप भूखी हैं, खलीफा को तो इलम ही नहीं कि आपके घर में अनाज नहीं है। उस बूढ़ी ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक एक ऐसी बात कही जो क़यामत तक के लिए हुक्मरानों को इंसानियत सिखाती है। बूढ़िया कहने लगी, अच्छा तू बड़ी तरफदारी कर रहा है अमीरुल मोमिनीन की, सुन, अगर उसको यह पता ही नहीं कि मदीने की एक बुढ़िया भूखी है, अगर उनको इस बात का इलम ही नहीं कि मदीने का कोई बच्चा भूखा है, अगर वो ये ध्यान ही नहीं रख सकते कि मदीने में क्या हो रहा है, फिर उनको कौन कहता है हुकूमत करें। उनको चाहिए कि हुकूमत छोड़ दें और किसी ऐसे इंसान को हुकूमत दें जो लोगों की खबरगिरी कर सकता हो। अब जब ये साहबा पहुंचे उस घर के अंदर, इन्होंने आवाज मारी या अमीरुल मोमिनीन, तो बुढ़िया को पता लगा कि अच्छा यही तो उमर बिन खत्ताब है। बुढ़िया परेशान हो गई। अगर उमर ने फरमाया, अम्मा नहीं नहीं, अब वादे से मत मुकरना, तुमने अभी वादा किया था मुझसे कि मैं अमीरुल मोमिनीन को माफ कर दूंगी, माफी नामा उससे लिखवाया कि मैंने अल्लाह उसके रसूल के लिए उमर बिन खत्ताब को माफ कर दिया। अंदाजा लगाओ, वो शख्स माफी मांगना चाह रहा जिसके इलम में नहीं कि ये भूखी क्यों है। अगर इलम में होता तो भूखी ना रहने देता। आज अगर ये पूरी दुनिया के हुक्मरानों को अगर हम देख लें, कोई छोटा सा किसी इलाके का भी अगर हुक्मरान हो, उसके खिलाफ अगर कोई बंदा ये बात कह दे कि जी हमारे मोहल्ले में तो सफाई नहीं हुई, हमारे मोहल्ले में तो बिजली नहीं पहुंची, वो ये बाद में कहता कि ये काम हो जाएगा, वो पहले ये कहता है ये हमारे खिलाफ जो बोलने वाला है इसका इंतजाम पहले करना चाहिए। अब इंसाफ की बात नहीं लोग ज्यादा करते, अब इंसाफ मांगने वालों की मुखालफत की बात करते। सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अमीरुल मोमिनीन है, मुसलमानों के हुक्मरान है, 22 लाख मुरब्बा मील का अकेला बादशाह, बेटा गया यमन कारोबार के लिए, सामान बेचते थे पुराने दौर में लोग। अब बेटा यमन गया कारोबार के लिए, अब जब वापस आया ना, पता लगा जी मुनाफा ही बहुत हो गया। आज आपकी औलाद कुछ कमा के लाती है ना, मां बाप ये नहीं पूछता कहां से पैसा लाया, मां बाप नहीं कहते बेटा कहां से पैसा लाया, कहां से मोटरसाइकिल खरीदा, ये चार दिन में कार कहां से आ गई, ये बेहतरीन कपड़े कहां से पहन रहा है। ये अमीरुल मोमिनीन का बेटा यमन गया कारोबार के ले गया, बकायदा बेहतरीन मुलाजिम लेके गया, साजो सामान लेके गया, और जब वापस आया इतना ज्यादा मुनाफा हुआ, जाके अपने अब्बा को बताया, अब्बा इस बार तो 10 गुना ज्यादा मुनाफा हो गया। फरमाया, अच्छा ज्यादा मुनाफा हुआ? फरमाया, हाँ हजरत ज्यादा हुआ। चल आधा माल्ला, ये आधा माल तो अमीरुल मोमिनीन का नहीं है, ये आधा माल तो मुसलमानों का है, आधा माल तो हुकूमत का है। क्यों अब्बा? मेहनत मैंने की, जानवरों पे लाद के मैं लेके गया, सौदेबाजी हमने की, सामान को हमने संभाल के रखा, उसको सही कीमत पे हमने बेचा, उसको बनाया हमने, सवारा हमने, आधी कीमत क्यों दे दें आपकी हुकूमत को। फरमाया, सुन, तेरे जैसे कारोबारी तो बहुत फिरते हैं, तुझे ज्यादा मुनाफा इसलिए हुआ कि लोगों ने कहा कि उमर बिन खत्ताब का बेटा है, लोगों ने कहा गवर्नर का बेटा है, लोगों ने कहा मंत्री जी का बेटा है, लोगों ने कहा फला वजीर का बेटा है, लोगों ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन का बेटा, इससे माल खरीदो, इसलिए ज्यादा मुनाफा हुआ है। तेरा कोई कमाल नहीं है, तूने क्योंकि हमारे ओहदे का इस्तेमाल किया इसलिए ये सारा मुनाफा तेरे लिए जायज नहीं हो सकता। इस्लाम ने अदल इंसाफ का मियार तय किया। जिस दिन पहले खलीफा अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुसलमानों का हाकिम बनाया गया, मुसलमानों का खलीफा बनाया गया, मुसलमानों का अमीर बनाया, तो अपनी सारी जायदाद अल्लाह के रास्ते में दे दी। 10 शोरूम थे उमर बिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक के, सिल्क का कारोबार करते थे, रेशमी कपड़े का, बागात के मालिक थे, मामूली बंदा नहीं था कोई,
अपने दौर का अरबपति आदमी एक एक करके सारे अल्लाह के रास्ते में, और जब बादशाह बने मुसलमानों के, आज तो हलफ लिया जाता है ना कि भाई कोई बंदा इलेक्शन लड़ने लगा उसके पास क्या माल है लिख के दो, ताकि 5 साल बाद देखें भी क्या बढ़ा क्या कम हुआ। ये रवाज अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाह ताला ने डाला, फरमाया जब गद्दी पर बैठे मेरे जितने भी माल है दौलत है बागीचे हैं जानवर है सब दे दिया, क्यों? अगर मैं इस तरह कारोबार करूँगा लोग कहेंगे अमीरुल मोमिनीन से कारोबार करना है, और कल को मुझे इसीलिए मुनाफा होता रहे कि मैं मुसलमानों का बादशाह हूँ, मुझे तो नौकर बनाया गया, खादिम बनाया गया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को जब अमीरुल मोमिनीन बनाया तो उनके जो दोस्त थे जो कैबिनेट में जो लोग थे, सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना उस्मान ज़िन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना मौला अली करमुल्लाह वजू रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अबू उबैदा बिन जर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे लोग, हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे जलीलु कदर सहाबी, सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे लोग, सैयदना अबू ज़र गफारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे जलीलु कदर लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन रोटी कहां से खानी है तुमने, ये सारा माल तो जो तुम्हारा अपना था ये लोगों को दे दिया बांट दिया, अब ये जो तुम खिदमत करोगे सारा दिन मस्जिद में बैठोगे सारा दिन फैसले करोगे सारा दिन मुसलमानों के मुल्कों का ध्यान रखोगे सारा दिन जो गरीबों की मदद करोगे ये तो सारी खजाने सरकार के खजाने से होगी, तुमने रोटी कहां से खानी है? सुनो मुसलमानों तुम भी और पूरी दुनिया के इंसाफ पसंद लोगों आप भी सुनो, अमीरुल मोमिनीन ने कहा, मुसलमानों की पहली सरकार ने कहा, मुसलमानों के पहले बादशाह ने ये बात कही थी उस दिन, फरमाया अच्छा ऐसा करो फिर जितनी एक मजदूर को दिहाड़ी देते हो ना उतनी तनख्वाह मेरी भी रोजाना की लगा दो ताकि मैं भी रोटी दो वक्त की अच्छी तरह खा लिया करूंगा। जब उन्होंने ये कहा ना कि जितनी मजदूर को दिहाड़ी देते हो उतनी मुझे दे दो, कई लोग हंस पड़े बीच में, अमीरुल मोमिनीन और मजदूर तो इतने पैसे कमाता ही नहीं, मजदूर कल भी इतने पैसे नहीं कमाता था मजदूर आज भी इतने पैसे नहीं कमाता। उन्होंने कहा अमीरुल मोमिनीन मजदूर की दिहाड़ी तो इतनी कम है ना ये महीने में साल में नए कपड़े सिलवा सकता है ना ये अपना घर बना सकता है ना अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ा सकता है ना ये बेहतरीन गोश्त मुर्गन गिजाएं खरीद के खा सकता है। अमीरुल मोमिनीन मजदूर की दिहाड़ी तो इतनी कम है कि इसका गुजारा ही बड़ी मुश्किल से होता है। सुनो इस्लामी सल्तनत का पहला फैसला अदल और इंसाफ का मियार सुनो कि इंसाफ कहते किसको है। इस्लाम की तरफ से जो पहला फैसला जो पहली जुडिशरी का हुक्म जारी किया गया उसको सुनो पूरी दुनिया के लोगों। अमीरुल मोमिनीन ने फिर हुक्मनामा जारी किया अपने मुंशी को बुलाया और पहला फैसला लिखा गया कायनात का जो मुसलमानों ने बतौर हुकूमत जारी किया। क्या कहता है मुसलमानों का अमीरुल मोमिनीन? फरमाया आज से हमने मजदूर की दिहाड़ी इतनी बढ़ा दी है कि वो आराम से अपने घर में बैठ के खाना खाए कपड़े सिलवाए घर बनाए, क्योंकि मजदूर भी आराम से खाना खा सकता है तो मजदूर की दिहाड़ी बढ़ा दी, तो जितनी मजदूर को देंगे उतनी ही बादशाह को रोज की दिहाड़ी देंगे ताकि दोनों का गुजारा जो है वो चलता रहेगा। ऐसे हुक्मरान नहीं मिलेंगे। आज पूरी दुनिया में कोई हुकूमत है जिसका हुक्मरान कहते हैं कि जो मजदूर की दिहाड़ी वही मैं लूंगा? और यही तो वजह आज लोग अरब देशों में काम करने जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि आज भी वहां मजदूर की दिहाड़ी पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है। सैयदना अबू बकर का हुक्म आज भी जारी है कि जैसा खुद खाना चाहते हो वैसा दूसरों के लिए जारी कर। प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रिवायात कायम की हैं। आखिरी वक्त जब नबी अलैहिस्सलाम का आया, बीमार हैं बुखार चढ़ा हुआ है, तो मस्जिद नबी में तशरीफ लाए, कुर्बान जाए नबी अलैहिस्सलाम पर, पूरी दुनिया के इंसाफ पसंद लोगों ने इस बात को लिखा है कि कायनात में अगर किसी ने अदल कायम किया सबसे पहले तो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह है।
कायनात में किसी ने सबसे पहले अगर इंसाफ कायम किया तो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं। कायनात में किसी ने बराबरी सबसे पहले कायम की तो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं। वो मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं कि उनकी अदालत में फैसला आता है। एक तरफ एक मुसलमान मुनाफिक है और एक तरफ एक यहूदी है, लेकिन फैसला इंसाफ के बयान पर मुसलमानों के हक में नहीं बल्कि उस यहूदी के हक में उस तलवार का दिया जाता है। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह है जिन्होंने दुनिया को बताया कि अदल और इंसाफ जब किया जाता है तो सामने वाले का मजहब नहीं देखा जाता है। यह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। नबी अलैहि सलाम अपने हुजरे मुबारक से तशरीफ लाए, इतना तेज बुखार है और नबी अलैहि सलाम सहारा लेके तशरीफ लाए। सुनो पूरी दुनिया के लोगों, प्यारे पैगंबर ने जो आखिरी वास करते हुए बात कही, अपने सहाबा को कहा कि मैंने तुम्हारे साथ इतनी जिंदगी गुजारी है, हो सकता है किसी का दिल ना मुझसे दुख गया हो। अगर किसी का मेरे जिम्मे कोई काम है, अगर किसी का मेरे जिम्मे कोई कर्ज है, अगर किसी का मेरे जिम्मे कोई दिल दुखाने की बात है तो आओ आज मुझसे बदला ले लो। कोई है कायनात में ऐसा? ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और फिर उस मजलिस ने एक रोंगटा खड़े होने वाला वाक्या सुना। एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला उठ के खड़े हुए जो मोटे ताजे थे, फरमाया या रसूलल्लाह मैंने आपसे बदला लेना है। जब उस सहाबी ने यह बात कही ना कि मैंने आपसे बदला लेना है, जितने लोग मस्जिद नबवी में थे सबके सांस ऊपर के ऊपर नीचे के नीचे कि यह क्या बात हो गई कि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारी की हालत में हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बुखार की शिद्दत है और ये शख्स खड़ा हो गया दरमियान में। और नबी अलैहि सलाम ने तो कभी किसी के साथ कोई ऐसी बात ही नहीं की कि जिसका बदला दिया जा सके। फिर पूछा गया उससे, भाई क्यों बदला लेना है? फरमाया या रसूलल्लाह एक जंग के मौके पर आप लाइनें लगवा रहे थे, लाइनें लगवाते लगवाते आपने अपने तीर की अन्नी के साथ या अपनी छड़ी मुबारक के साथ मुझे चुभो के कहा था कि जरा पीछे को हट के लाइन में खड़े हो। या रसूलल्लाह मुझे उस वक्त उससे तकलीफ पहुंची थी, मैं उसका बदला चाहता हूं। शहजादों ने कहा, शहजादे पता कौन है आपको? शहजादों ने कहा कि हमसे ले लो बदला। शहजादे दो ही हैं पूरी दुनिया में, कौन? एक सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, दूसरा सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। कई सहाबा ने कहा कि हम इसका नेमल बदल दे देंगे, उनका नहीं नहीं, मैं तो नबी अलैहिस्सलाम ने जैसे मेरे वो छड़ी चुभोई थी। अब सब हैरान है, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं इसको आने दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब वो करीब पहुंच गया, सब बड़े परेशान है कि देखो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार भी चढ़ा हुआ है, तो सहाबी ने करीब आके कहा या रसूलल्लाह जिस वक्त आपने मुझे वो छड़ी चुभोई तो मेरे जिस्म पर ऊपर की कमीज नहीं थी, मैंने सिर्फ तहबंद बांध रखा था, आप भी अपनी कमीज उतारिए। ऐसा वाक्या कभी सुना है? आज अगर कोई छोटा सा मौलवी बन जाए ना, 5-10 लोगों का पीर हो जाए, नाउज़ुबिल्लाह, वो चाहेगा इस्लाम अपने मुताबिक चला दूं? कोई चाहेगा कि मुतवल्ली के मुताबिक चला दूं? कोई चाहेगा हुकूमत के मुताबिक चला दूं? अब मुरीद ऐसे होंगे अंधे जो ये भी नहीं देखेंगे भाई दीन पे चल रहे हैं या नहीं चल रहे, जायज है या नहीं जायज, तो नहीं बस जैसे अस्सलाम जी ने कहा वैसे इस्लाम है नहीं। ये साहबा इकराम की जमात है, उनका डिसिप्लिन देखिए, वो अपने नबी अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में उफ तक नहीं कहते। और प्यारे पैगंबर ने जब कुर्ता शरीफ उतारा, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौजूद हैं, उमर फारूक मौजूद हैं, अशराए मुबशरा मौजूद हैं, मौला अली करमुल्लाह वजू वहां मौजूद है, उन्होंने कहा था कि मैं मुझसे बदला ले लो। जब कुर्ता शरीफ उतारा साहबा हैरान कि ये कहीं नबी अलैहिस्सलाम से बदला ले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंच, तो सहाबी ने देर नहीं लगाई, बड़ी तेजी से नबी सलाम के नंगे जिस्म के साथ लिपट गया और बोसा लिया। फरमाया या रसूलल्लाह आपसे तकलीफ नहीं पहुंची थी, मेरा भी दिल चाहता है कि आपकी रुखसती से पहले आपके जिस्म अतहर के साथ मैं भी फायदा उठा। लेकिन यहां बात यह है कि नबी सलाम ने इंसाफ के तकाजों को पूरा किया है, इंसाफ के तकाजों को
हम जब कोई फैसला करने लगते हैं कैसे सोचते हैं, हम फैसला करने से पहले सोचते हैं कि अगर एक तरफ मेरा भाई है तो हम दूसरे के मुखालिफ फैसला करेंगे, अगर एक तरफ मेरा बेटा है तो हम दूसरे के खिलाफ फैसला करेंगे, अगर एक तरफ मेरी बरादरी है तो हम दूसरे के खिलाफ फैसला करेंगे, अगर एक तरफ हमारा मजहब है तो हम दूसरे मजहब के खिलाफ। ये आज इंसानियत का मियार रह गया कि इंसाफ का फैसला करने वाले ने अपनी आंख के ऊपर एक ऐनक चढ़ा ली जो उस मियार तक नहीं पहुंचती जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कायम किया। पंजाबी जी एक शेर है बहुत वधिया, वो कहंदे माड़े दी मर गई मां ते कोई नहीं लैंदा ना, माड़े दी मर गई मां ते कोई नहीं लैंदा ना, ते तकड़ियां दा मर गया कुत्ता सारा पिंड नहीं सुता। कहंदा गरीब आदमी की मां मर गई, गांव में किसी गरीब की मां मरती तो कोई पूछता ही नहीं है, दो चार पड़ोसी जाते हैं कोई नहीं पूछता ना, माड़े दी मर गई मां कोई नहीं लेंदा ना, कोई पूछता ही नहीं यार वो फला गरीब आदमी है, उसकी अम्मा का इंतकाल हो गया, चलो ताजियत कर ले, जनाजे में चले। तो कहना तकड़ियां दा मर गया कुत्ता ते सारा पिंड नहीं सुता। कहना अगर किसी चौधरी का कुत्ता भी मर जाता है ना, पूरे गाँव में लोग उठ के खड़े होते हो, चौधरी साहब के पास चलो यार अफसोस करके आए, उनके पप्पी का इंतकाल हो गया। भाई इंसाफ के तकाजे जो दीन इस्लाम ने कायनात के सामने रखे, दुनिया उसकी मिसाल नहीं पेश कर सकती। मुझे याद है मेरे मरहूम वालिद शेरे इस्लाम मौलाना हबीबुर रहमान साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह ने आज से 10 साल पहले एक दिन हमें हुक्म दिया कि रईसुल एरार मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी जो उनके दादा हैं, जो मुजाहिद आजादी हैं अभी, उनकी जिंदगी को एक जगह एक किताब में लाओ, उनकी तकरीरों को लेके आओ, उनके मजमूनों को लाओ। तो जब मैं ये काम कर रहा था एक बड़ी खूबसूरत बात निकल के सामने आई, मुजाहिद आजादी मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी को एक दफा अंग्रेज ने पूछा कि मौलाना तुम 24 घंटे देश की आजादी की बात करते हो, तुम लोग तो आपस में चाहे मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, दलित हो, जैनी हो, बौद्धी हो, अगर बताओ तुम्हें हुकूमत दे दी जाए तो तुम किस मजहब के मुताबिक हुकूमत चलाओगे, इस्लाम किस मजहब के मुताबिक हुकूमत चलाएगा, अगर तुम्हें जज बना दे तो तुम कैसे फैसला करोगे। अंग्रेज ने सवाल ये इसलिए किया था, वो ये समझता था कि मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी ये कहेंगे कि अगर तुम मुझे सरकार पकड़ाओगे तो मैं तो फिर अपने मुताबिक अपने दीन के मुताबिक फैसला करूंगा। प्यारे पैगंबर की खूबसूरत बात उन्होंने फिर उस अंग्रेज को कही थी, फरमाया सुनो मेरा दीन ये कहता है, मेरे पैगंबर आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया, उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अदल की रिवायात ये है कि जब काजी अपनी अदालत में जज की कुर्सी पर बैठ जाता है, जब कोई बंदा जो सरबराह होता है किसी हुकूमत का, किसी इलाके का, किसी कबीले का, किसी घर का, जब कोई बंदा सरबराह बनता है और उसकी अदालत में मुकदमा पेश किया जाता है, तो मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी ने उस अंग्रेज को कहा था कि सुनो तुम ये समझते हो कि हम अपने मजहब के मुताबिक फैसला करेंगे, जबकि हमारा मजहब हमें यह तालीम देता है कि अगर तुम जज की कुर्सी पर जाओ, अगर तुम इंसाफ करने के लिए बैठ जाओ तो फिर तुम्हारा मजहब अदल और इंसाफ होना चाहिए, सिर्फ तुम इंसाफ करोगे, दूसरे को मजहब की ऐनक लगा के नहीं देखोगे। ये रिवायतें दुनिया की कि जब फैसला किया जाता है तो अदल और इंसाफ को मजहब बनाया जाता है, इंसाफ को सामने रखा जाता है, फिर ये नहीं देखते कि सामने हमारी बरादरी का है, हमारे रंग का है, हमारी नस्ल का है। वो यहूदी ने आके कहा या रसूल अल्लाह तलवार मेरी है, मुसलमान मुनाफिक ने कहा मेरी है, प्यारे पैगंबर ने गवाह मंगवाए पता लगा यहूदी की है, उसको दे दी। वो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने ये अदल और इंसाफ का मियार कायम किया मुसलमानों। हम कैसे किसी अदालत में, किसी पंचायत में, किसी घरेलू पंचायत में, किसी गांव की पंचायत में अगर हमारे पास थोड़ी बहुत ताकत हो, हम ये किस तरह झूठा फैसला कर सकते हैं कि अच्छा जी फलां हमारे वाला बंदा ठीक है तुम्हारे वाला गलत है। याद रखो कि अगर तुम इस तरह फैसले करने पे आ गए तो दुनिया में से अदल और इंसाफ खत्म हो जाएगा। अदल और इंसाफ मजहब की बुनियाद पर नहीं होता, अदल और इंसाफ सच्चाई की बुनियाद के ऊपर काम किया। फलस्तीन में पिछले 6 महीने से जंग जारी है,
हजारों बच्चे शहीद हो गए, बेशुमार मसाजिद मिसमार हो गई, अस्पतालों तक को मलियामेट कर दिया गया। उसके बावजूद पश्चिम का मीडिया कहता है कि जो लोग अपनी धरती के लिए लड़ रहे हैं वो आतंकवादी हैं। इसका मतलब उन्होंने अदल और इंसाफ के मियार को छोड़ दिया। वो वही वाली कहावत कि तकड़े दी तकड़े दा मर गया कुत्ता। वो ये देखते हैं कि यहूदियों के साथ क्योंकि अमेरिका जैसी ताकत है तो हमें जालिमों को ही इंसाफ पसंद कहना होगा। गरीब के साथ अगर ताकत नहीं है तो हम उसकी आवाज नहीं उठा। इंसाफ के तकाजों को अगर दुनिया आज भी पूरा करना चाहती है, आज भी अगर दुनिया इंसाफ के तकाजों को पूरा करना चाहेगी तो बिना मजहब और मिल्लत के लिहाज से यह कहना होगा कि हां फला जालिम है फला मजलूम है। हमारे मुल्क में अब तक अदब और इंसाफ क्यों कायम है? क्योंकि हमारी अदालतें हुकूमत किसी की मर्जी बनती रहे लेकिन जब हमारी अदालत में फैसला होता है बेशुमार मुकदमे अकलियत के लोग जीतते हैं, बेशुमार मुकदमे गरीब लोग जीतते हैं, बेशुमार मुकदमे मजलूम लोग जीतते हैं। क्यों? क्योंकि अदालतें हुकूमत के मुताबिक फैसला नहीं करती, अदालतें हक और इंसाफ के मुताबिक फैसला करती हैं। हम इंसाफ की लड़ाई किस लिए लड़ते हैं? क्योंकि हमें सिस्टम के ऊपर यकीन होता है कि हाँ हम अदालत तक जाएंगे हमें इंसाफ मिलेगा। लेकिन आज यूरोप का हुक्मरान जालिम यहूदियों के चक्कर में इंसाफ को पीछे छोड़ गया। वहां के लोग इस बात को मानते हैं चाहे वो फ्रांस के हो जर्मन के हो अमेरिका के हो, लाखों गैर मुस्लिम भी अहले फलस्तीन के हक में सड़कों के ऊपर हैं। वहां के लोगों को ये बात समझ आती है कि यहूदी हुकूमत गरीब लोगों के ऊपर बच्चों के ऊपर मस्जिदों के ऊपर घरों के ऊपर बम बरसा रही है लेकिन वहां के हुक्मरान चुप है क्योंकि दौलत ने उनके मुंह के ऊपर ताला लगाया हुआ है। और सिर्फ ऐसे नाअहल हुक्मरान वही नहीं है, वो भी है जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, जो अपने आप को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने का दावा करते हैं और जो फलस्तीन के पड़ोस में भी रहते हैं, वो भी हक और इंसाफ के लिए अपनी वो आवाज बुलंद ना कर सके जो करना चाहते हैं। लेकिन हमेशा एक बात याद रखें कि जंग खुदा के ऊपर यकीन और हौसले से जीती जाती है। अगर सिर्फ जंग हथियारों से जीती जाती तो ये यहूदी जो ये कल तक कहते थे कि इसराइल से बड़ी टेक्नोलॉजी किसी के पास नहीं है, वो पूरी दुनिया में 24 घंटे में जिसको चाहे जहाँ चाहे जो मर्जी कर सकते हैं, आज अगर वो 6 महीने बाद भी इसलिए मजबूर नजर आते हैं कि जंग बंदी कैसी होगी, तो इसका मतलब सबसे बड़ी ताकत कल भी अल्लाह की थी, आज भी अल्लाह की है और क़यामत तक भी अल्लाह की है। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाते किरामी ने ईमान का मियार भी तय किया ऐसे हालात में। फरमाया ईमान के 3 दर्जे, पहला बुराई को देखो तो हाथ से रोको, दूसरा अपनी जुबान से बुरा कहो, तीसरा कम से कम अपने दिल के अंदर बुरा समझे उसको। तो अल्लाह करीम ने जिस दर्जे में आपको रखा है उस दर्जे में तो हमें शामिल रहना चाहिए। पूरी दुनिया के इंसाफ पसंद लोगों ने, सिर्फ मुसलमानों ने नहीं, मैं यहाँ अभी लुधियाना में एक दुकान पर गया जनरल स्टोर पे, तो वहाँ मुझे हैरत हुई देख के, उन्होंने मुझे कहा जी एक कोल्ड ड्रिंक के साथ एक फ्री आ रही है। तो मैंने उनको पूछा, मैं कहा साहब आपको पता है एक के साथ एक फ्री आ रही है क्यों? कह नहीं जी पीछे से कंपनी ने कहा कि एक के साथ एक फ्री देनी है। मैं कहा ये एक के साथ फ्री इसलिए एक आ रही है क्योंकि पूरी दुनिया के मुसलमानों ने पूरी दुनिया के इंसाफ पसंद लोगों ने इसका बायकॉट कर रखा है। बायकॉट यूरोप में हुआ गल्फ में हुआ, असर उसका यहाँ नज़र आ रहा है। अगर हम भी उसमें शामिल होते तो इसका असर दोगुना और ज़्यादा। हक और इंसाफ के तकाजे जो हैं ये जरूरी नहीं होता कि हक और इंसाफ एक दिन में कायम हो, ये जरूरी नहीं है। लेकिन दुनिया के अच्छे लोग वही हैं,
हमने अपनी हुकूमत से भी गुजारिश की है, भारत सरकार से भी और भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी से जी से भी कि आपने जहां पूरी दुनिया में जाके अपने मुल्क का नाम रोशन किया, हमने ये भी साथ में गुजारिश की है कि फलस्तीन के हक में हमेशा हमारे मुल्क ने आवाज़ उठाई, इसलिए उठाई क्योंकि वहाँ जुल्म हुआ, इसलिए उठाई क्योंकि उनकी ज़मीन छीनी गई, इसलिए उठाई ताकि उनकी ज़मीन पर नाजायज़ कब्जा हुआ। आज भी इस हुकूमत ने भी जो अब चल रही है, उनके वजीर खारजा ने भी आज से 2 महीने पहले इंडोनेशिया में मलेशिया में जाके फलस्तीन के हक में कॉन्फ्रेंस की। हम एक बार फिर अपनी हुकूमत से कहते हैं कि सिर्फ मुसलमान ही नहीं, पूरे देश के इंसाफ पसंद लोग, पूरी दुनिया के इंसाफ पसंद लोग आपसे भी ये चाहते हैं कि आप तो एक दफा फिर फलस्तीन के हक के अंदर यूएनओ के अंदर आवाज उठाएं। आपको इसलिए कहते हैं क्योंकि आप हमारे मुल्क के सदर हैं और हम इस मुल्क के वासी हैं। अल्लाह तबारक व तआला के फजल से इसी ज़मीन पर पैदा हुए, यहीं पर रहेंगे, यहीं पर अल्लाह करीम के हुक्म से वापसी अल्लाह के हुजूर होगी। तो ये हमारा हक बनता है कि हम अपने जायज़ मुतालबात अपनी हकूमत तक रखें, और कुछ नहीं तो कम अज़ कम उन अशिया का बाइकाट करें जिनसे अहले फ़लस्तीन को नुकसान पहुंच रहा है, और कुछ नहीं तो पंजगाना नमाज में दुआओं में उन गरीबों को, उन बच्चों को, उन बूढ़ों को, उन बेघर हो गई औरतों को याद रखें कि जिनकी आहें जो हैं अर्शे मुअल्ला से टकरा रही, ताकि अल्लाह करीम उनकी दुआएं सुन ले और वहाँ के हालात जो बदतरीन हैं वो आज़ादी के साथ दोबारा बहाल हो सके। यादल और इंसाफ के वाक्यात आपको इसीलिए सुनाए कि इस्लाम ने जो अदल इंसाफ कायम किया, मीडिया वालों को भी कहता हूं, पूरी दुनिया के मीडिया वालों को, कि अदल और इंसाफ ये होता है कि बंदा कलम उठाए तो सच लिखे, हक लिखे। जो कलम झूठ लिखता है वो हक नहीं लिख सकता, वो लिख ही नहीं रहा, वो चमचागिरी कर रहा है सिर्फ। हक और इंसाफ के तकाजों को पूरा कीजिए, जिन पर जुल्म हो रहा है उनका साथ दीजिए, जो जुल्म कर रहे हैं उनकी मुखालफत कीजिए। तो दुआगो हैं हम इस काम के लिए कि अल्लाह तबारक व तआला आने वाले दिनों में हमारा मुल्क भी इस काम के अंदर अपना हाथ बढ़ाए और पूरी दुनिया के बेगैरत जो मुसलमान हुक्मरान हैं, जिनकी गैरत जो है मरी हुई है, उनको बेगैरत इसलिए कह रहा हूं क्योंकि वो अहले फलस्तीन के कलमा गो भाई हैं, वो फलस्तीन के नाम पर रोटियां पका के खा रहे हैं। खासकर हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के जालिम हुक्मरान, जिन्होंने सारी जिंदगी सिर्फ इस्लाम को बेचा, मुसलमानों को बेचा, उसके अलावा कोई दूसरा काम नहीं किया इन्होंने, दो ही काम किए सारी जिंदगी, मुसलमानों के रोने पीटने को लेके बेचा, उस नाम पर पैसे खाए, और सारी जिंदगी मुसलमानों को पूरी दुनिया के मुसलमान हुक्मरानों के पास जाके थाली लेके खड़े रहे। इन बेगैरतों को भी कहता हूं कि तुम्हारे बस की बात नहीं है, कम से कम उनके जिनके पास तुम मांगने के लिए जाते हो, अपने उन आकाओं को कहो कि फलस्तीन के मुसलमानों की जो है वो मदद करने के लिए आगे आए। तो दुआ भी कीजिए कि अल्लाह करीम इन बातों पर मुझे भी और आप सबको भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आई हो तो ये आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।